देखो भाई, बुल शार्क को सबसे खतरनाक क्यों कहते हैं? ये तो समंदर के दबंग हैं। और मजे की बात यह है कि ये सिर्फ समंदर में ही नहीं, नदियों में भी आराम से घूम सकते हैं। फ्रेश वाटर में रहना इनकी खासियत है। सुना है क्या? बुल शार्क इंसानों पर अटैक करने के लिए फेमस हैं। इनका गुस्सैल नेचर इन्हें और भी डेंजरस बनाता है। ये शिकार को धोखे से घेरते हैं और फिर झट से वार कर देते हैं। सबसे चौंकाने वाली बात तो ये है कि बुल शार्क की आंखें बड़ी तेज होती हैं। दिन हो या रात, ये आसानी से शिकार ढूंढ लेते हैं। इनकी लंबाई 4 मीटर तक हो सकती है और वजन 400 किलो तक। बुल शार्क की ताकत और फुर्ती इन्हें सुपरहिट शिकारी बनाती है। तो दोस्तों, अगली बार समंदर में मस्ती करते वक्त जरा ध्यान रखना, कहीं कोई बुल शार्क आसपास न हो। इस खतरनाक शार्क के बारे में और भी जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। शुक्रिया।